हेलो मेरे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हो सभी लोग। आशा करता हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होगे, बढ़िया होगे, हेल्थ भी आपकी अच्छी होगी। अभी मैं निकल चुका हूँ घोघा के लिए। अभी मैं वापस जाऊँगा मतलब घर पे, और मेरे पापा और मेरे बड़े भाई दीपक भाई को मैं पिकअप करूँगा। पेट्रोल डलवाने का है, इसीलिए मैं निकला हूँ। पेट्रोल डलवाने के बाद मैं वापस जाऊँगा, उसको मेरे पापा और मेरे बड़े भाई को मैं पिकअप करूँगा और फिर चले गए हम टग बोट के ऊपर। घोघा जाने का है मुझे, शिप के ऊपर, मतलब जो छोटी टग बोट आती है उसके ऊपर जाने का है। उसमें थोड़ा काम है, तो आपको आज का जो व्लॉग रहेगा बेसिकली उसके ऊपर ही मिलेगा। बने रहे हमारे वीडियो में, और अपनी भाई के चैनल को यार सपोर्ट करो। आप चैनल को देखते हो, सही बात है, सब कुछ है, पर कई लोग ऐसे हैं जो भाई लोग ने चैनल को सपोर्ट नहीं किया है, मतलब सब्सक्राइब नहीं किया है। सपोर्ट मीन्स कि आपका सपोर्ट ही मेरे लिए बहुत है, मेरे को ना कुछ चाहिए। अगर आप सपोर्ट नहीं करोगे तो मैं कैसे काम करूँगा। सही बात है ना, आपका प्यार मेरे को मिलता रहेगा ऐसा ही। ठीक है, बने रहे हमारे वीडियो में। मैं अभी घोघा जाऊँगा, उसका थोड़ा शॉट दूंगा और जो जो काम करूँगा वो भी आपको दिखाऊँगा। बने रहिए हमारे वीडियो में और अपने भाई के चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। हम फिलहाल पहुंच चुके घोघा, और ये मेरे बड़े भाई दीपक भाई, मेरे बड़े भाई है मलई भाई, जो है उससे बड़े है, मुझसे भी बड़े। और अभी ऊपर में उधर जाने का है। बने रहे वीडियो में, देख सकते हो आप। ये जो है घोघा जेटी का वीडियो है, ये पूरा जेटी है उधर। गाइस अभी मैं पहुंच गया ऊपर टॉप में, ये वाला टॉप है इसका, और नीचे बने रहिए वीडियो में, आपको बहुत अच्छा व्यू मिलेगा इसका, जो जो काम करते हैं। अभी ये जो लाइट है सभी पूरे खंभे में लाइट है, ये सभी जो लाइट दिख रही है उसका कनेक्शन करेंगे, और नीचे से अभी पावर देके सब टेस्टिंग करेंगे। उसका पैनल भी बनाया है हमने। अभी ये जो कनेक्शन है इसका मैं करने वाला हूँ, ये कनेक्शन करूँगा। इसमें से ढूंढना पड़ेगा कौन सा केबल है। पूरा टॉप के ऊपर, वो पीछे जो आपको दिख रहा है वो जेटी है, घोघा का जेटी। अब इसका कनेक्शन हो चुका है। अंदर में वाटर प्रूफ जो टेप रहेगा वो मार दिया है अंदर, और कनेक्शन इसका कंप्लीट है। अभी दूसरे की बारी।
भी कर दिया है, अभी टेस्टिंग करेंगे। जैसे कि आपने देखा छोटे छोटे नाव ये सब, और दूसरा वो जो मास्ट लाइट है ना, उन सभी लाइट का हम काम चालू है अभी। अंदर में कर रहे हैं, वो पैनल है उसका, इधर आप देख सकते हो ये सब है। और ऊपर में वो टॉप में, उसके बाजू में है, सेंटर में ये वाला है, ये सभी लाइटों का काम अभी चल रहा है। हमने पूरा पैनल बनाया है, उसका फिटिंग भी कर दी है अभी कनेक्शन उसका मैं कर रहा हूँ, आपको वीडियो बीच बीच में मैं दे रहा हूँ, वो कनेक्शन का ही है। बने रहे हमारे वीडियो में, मैं लास्ट तक आपको आज का पूरा जो डे में हम कर रहे हैं उसका मैं आपको वीडियो दूँगा। अभी मेरी जो डिश थी वो मैं ऐसे साफ़ कर रहा था तो नीचे गिर गई है। चलो जा रहा हूँ नीचे लेने के लिए, बने रहे हमारे साथ, मैं आपको दिखाता हूँ व्यू सब कुछ। इधर से अभी उस साइड में मैं जाऊँगा। अभी पानी तो है नहीं तो फिर जा सकते हैं, वरना तो दिक्कत हो जाता। इसके बीच में से चला जाता हूँ मैं। हमारी डिश जो है वो इधर है, देखो दोनों टकबोट के बीच में से मैं पहुँच गया हूँ इधर। ये रही हमारी डिश। ले ली है मैंने। कभी कभार ऐसा हो जाता है, देखा ना कैसा होता है। चलो अभी तो पानी नहीं है तो मेरी डिश आ गई, वरना चली जाती। गाइस कुछ बच्चे गणपति विसर्जन के लिए आए हैं, मैंने सोचा चलो ले लेता हूँ, आपको व्यू दिखाता हूँ। और फिलहाल मैं तो काम कर रहा हूँ अभी। ये सब जो नेविगेशन लाइट रहेगा उसका वायरिंग है, तो उसका हमने ये नया पैनल बनाया है, अभी फिट कर दिया है, अभी कनेक्शन चल रहा है, इसका काम बाकी है। अभी मिलते हैं हम वीडियो में आगे।